तो फ्रेंड्स मेरे पास है पोको M3 और पोको M3 में जो डेड प्रॉब्लम है वो बहुत से लोगों को फेस करने को मिल रही है, क्योंकि यहाँ पे मदरबोर्ड में इशू होने की वजह से जो आपका पोको M3 है वो यहाँ पे पावर ऑन नहीं होता और यहाँ पे ये डेड हो चुका होता है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आपने पोको M3 को जो डेड प्रॉब्लम है या ऑन नहीं हो रहा उसको आपने कैसे ऑन करना है, कैसे फिक्स करना है। तो वीडियो को अपने शुरू से लेकर अंत तक लाजमी देखना है। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इस तरह का जो यूजफुल कंटेंट है अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं पावर को बटन प्रेस करने पे भी हमारा मोबाइल जो है ऑन नहीं हो रहा। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं, बात कर लेते हैं किस तरह से आपने इसको ठीक करना है। तो फ्रेंड्स आपने करना क्या है, आपने अपने मोबाइल पे जो यहाँ पे जो वॉल्यूम कीज़ हैं उसमें आपने जो वॉल्यूम डाउन का बटन है वो 10 सेकंड्स के लिए आपने प्रेस किए रखना है, और उसके बाद आपने फ्रेंड्स जो वॉल्यूम अप का बटन है उसको भी आपने 10 सेकंड्स के लिए यहाँ पे प्रेस किए रखना है। तो फ्रेंड्स इन दो जो बटन के कॉम्बिनेशंस हैं इनको आपने लाजमी प्रेस करना है, और उसके बाद आपको मैं जो नेक्स्ट जो इसका फाइनल प्रोसेस है वो बताने वाला हूँ। तो आपने करना क्या है फ्रेंड्स, ये दो बटन्स को आपने प्रेस करने के बाद आपने अपने मोबाइल को यहाँ पे वो चार्जर के साथ कनेक्ट कर देना है, और यहाँ पे आपने जो अपने मोबाइल को चार्जिंग पे लगा रहना देना है। कम से कम आपने यहाँ पे 3 घंटे तक यहाँ पे वेट करना है, और उसके के बाद तो फ्रेंड्स मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपने इसको जो नेक्स्ट प्रोसेस है उसकी मदद से जो आपका मोबाइल है वो पोको M3 वो इंशाल्लाह ऑन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो चार्जिंग है वो यहाँ पे 3 आवर्स के कंप्लीट हो चुके हैं। अब आपने वॉल्यूम डाउन और पावर का बटन जो है उसको प्रेस किए रखना है, उसको होल्ड किए रखना है, और यहाँ पे आप देखेंगे जो पोको का लोगो शो होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे फास्टबोर्ड का जो मेन्यू है वो नज़र आ जाएगा। उसके बाद आपने करना क्या है फ्रेंड्स, सिर्फ आपने अपने मोबाइल का यहाँ पे पावर का बटन है उसको आपने प्रेस किए रखना है, और अब आप देखेंगे जो आपका पोको M3 है वो यहाँ पे ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे जो फर्स्ट टाइम हमारा जो यहाँ पे मोबाइल बूट होगा उस पर आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो आपने थोड़ा सा वेट कर लेना है, और देखेंगे आप फिर जो आपका पोको M3 है वो इंशाल्लाह इस ट्रिक की मदद से ठीक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैंने अपने पोको M3 में जो Xiaomi HyperOS 2 का वर्जन है उसको इंस्टॉल किया था। ये बेसिकली एक कस्टम रोम है, और कस्टम रोम को अगर आप अपने पोको M3 में इंस्टॉल करना चाहते हैं नीचे कमेंट में मुझे बता दें, कमेंट कर दें। मैं भी इंशाल्लाह आपके लिए जो है आप प्रोसेस सारा बताऊंगा किस तरह से आपने पोको M3 में जो कस्टम रोम्स हैं उसको आपने इंस्टॉल करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपका पोको M3 है वो सक्सेसफुली यहाँ पे ऑन हो चुका है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।